हेलो दोस्तों, बजाज पल्सर न्यू मॉडल में ऑयल फिल्टर कहाँ लगा होता है, ऑयल फिल्टर को कैसे खोला जाता है और ऑयल फिल्टर को चेंज कैसे किया जाता है, ये आप देखेंगे इस वीडियो में। मैकेनिक 3 8 नंबर के बोल्ट को खोलता है। खोलने के बाद आप ये देख सकते हैं स्प्रिंग वाला ये ऑयल फिल्टर होता है। इसको चेंज करना काफ़ी ज़रूरी होता है क्योंकि जब हम नया ऑयल डालते हैं वो इसके ऊपर से इंजन में जाता है। ये देखिए ऑयल फिल्टर मैकेनिक निकाल चुका है और नीचे जले ऑयल की तगारी में ऑयल फिल्टर को डाल चुका है। अब प्रॉपर इस होल को क्लीन कर मैकेनिक वहाँ पर नए ऑयल फिल्टर को रिप्लेस करेगा। ऑयल फिल्टर डालना ऑयल के साथ काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है।